हेलो गाइस, वेलकम टू रिवानी ब्लॉग्स। तो आज है डे 33। तो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा कि समर में बेबी पैरेट की केयर कैसे करते हैं। तो आपको समर में अपने पैरेट को एक बार दिन में नहलाना ज़रूर है, बात उसे ज़रूर देना है। उससे क्या होता है, आपके बेबी पैरेट का जो है स्ट्रेस कम होता है और वो हैप्पी रहता है। और आपको उसकी डाइट में 2 चीज़ें ऐड ज़रूर करनी है, एक तो वाटरमेलन हो गया और एक कुकुम्बर, ये आपको ज़रूर से ऐड करना है। और अगर आपका पैरेट डिहाइड्रेट है तो उसे इलेक्ट्रॉल सैचेट नॉर्मल वाटर में मिला के घोल के आप उसे पिला सकते हैं। इससे आपका पैरेट कभी भी डिहाइड्रेट नहीं होगा। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।